नागपुर विभाग शिक्षण निर्वाचन क्षेत्र के चुनाव परिणाम का अभी इंतजार है, लेकिन महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार सुधाकर अडबाले ने अब तक सबसे आगे होने की खुशी मनाते हुए जयकारे लगाना शुरू कर दिया है। ढोल नगाड़ों की आवाज पर उत्साही कार्यकर्ताओं ने गुलाल फेंकना शुरू कर दिया है। माना जा रहा है कि सुधाकर अडबाले पहले राउंड में वरीय वोटों का कोटा पूरा कर लेंगे। हालांकि वास्तविक परिणाम घोषित करने में कुछ और घंटे लग सकते हैं।